हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ काजल और मैं हूँ स्वाति। और आप सबका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। तो आज हम रिएक्शन करने वाले हैं कयामत की वो निशानियां जो पूरी हो चुकी है। और ये तारिक मसूद जी का वीडियो है। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। कयामत की निशानियां लगभग मेरे ख्याल से अभी अभी आ रही है, और उसमें से एक कोरोना मुझे लगता है वो है, लेकिन पता नहीं वो है कि नहीं, लेकिन वो बहुत बड़ी महामारी थी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. तो अभी इस काल का जवाब दिया कि हम तो अल्लाह को देख ही नहीं सकते, तो उसका जवाब ये, तुम नहीं देख रहे तो वो तो तुम्हें देख रहा है ना, तो वो मकसद हासिल हो जाएगा ये तसव्वुर कायम करके कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। समझते हो? आगे इरशाद फरमाया, قال فأخبرني عن الساعة قيامت کی اطلاع دیجئے قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل جس سے سوال پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا قیامت کی تاریخ کا علم اللہ نے کسی ولی کسی فرشتے کسی پیغمبر کو بھی نہیں دیا ہے اکاد اخفیہا لتجزا کل نفس بما تسعى موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کوہ طور پہ فرمایا تھا نا کہ قیامت آئے گی لیکن اکاد اخفیہا میں اس کی تاریخ کو چھپا دوں گا अच्छा भाई फरमाया قال فأخبرني عن أماراتها ठीक है قیامت کی ڈیٹ تو معلوم نہیں ہے لیکن اس کی علامتیں بتا دیں قال أنت لد الأمة ربتها فرمایا باندھی اپنے رب کو اپنے آقا کو جنے گی تو مراد صرف باندھی نہیں ہے بلکہ ہر کام الٹا ہونا شروع ہو جائے گا جس کا ادب کرنا ہے وہ بے ادب شاگرد استاذوں کی بے ادبی اولاد باپ کی بے ادبی مرید پیر کی بے ادبی عوام علماء کی گستاخیاں عوام حکمرانوں کے حکم عدولیاں تو جس کو شریعت نے جو حق دیا ہے نا وہ کیا ہو جائے گا الٹا ہو جائے گا سمجھتے ہو جی بالکل علامات قیامت میں سے ہی عورت شوہر بن جائے گی شوہر کیا بن جائے گا عورت ہاں ہو رہا ہے ایسا ہی ہو رہا ہے مارکیٹ میں پتہ نہیں چل رہا ان میں میاں کون ہے اور بیگم کون ہے میاں بیویوں سے ڈر رہے ہیں عورت ڈر نہیں رہی مارکیٹ میں جو چل رہا ہے آج کل پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہیں یہ پوچھ کے بتا دینا کیا کہہ رہے ہیں ٹھیک ریکارڈ کر لینا پھر اس کا ترجمہ کر کے مجھے بتا دینا اچھا میرے بھائی وانتر الحفات العرات العالی حافی کی جمع ننگے پاؤں لوگ عرات ننگے بدن لوگ العالی محتاج لوگ یعنی آپ دیکھو گے وہ قومیں جو غریب محتاج اور بالکل مسکین تھیں رعاء الشاء جو جانور چرایا کرنے والے لوگ غریب لوگ یتطاولون فی البنیان ایک وقت آئے گا کہ تم دیکھو گے بلڈنگوں پہ بلڈنگیں بنا رہے ہوں گے یتطاولون ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے عمارتیں بنا رہے ہوں گے عمارت بنانا یہ انسان کے مالدار ہونے کی ایک علامت ہے اکثر بلڈر کوئی بلڈر غریب دیکھا آپ نے بھائی اگر کوئی میں بلڈر ہوں میرا کام ہے بلڈنگیں بنانا اس کا کروڑ پتی آدمی ہوگا یہ تو آپ نے فرمایا کہ ایسے غریب لوگ یہ عربوں کے بارے میں واضح طور پر عرب اب تک 100 سال پہلے تک جو عربوں میں غربت تھی وہ اپنی مثال آپ تھی ان میں بہت سے لوگ بہت سے تو نہیں کہہ سکتے بعض لوگ حاجیوں کو لوٹا کرتے تھے اور قحط زدہ ملک تھے یہ سعودی عرب ہو گیا دبئی ہو گیا ان کے حالت خراب بکریاں اونٹ چرایا کرتے تھے یہ لوگ پاؤں میں چپل نہیں یہ حالات تھے ان کے لیکن آج دیکھو بالکل نبی نے جو دولت کی جو مثال دی وہ کیا تھی ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر عمارتیں ہیں تو آپ یو اے ای میں جا کے دیکھ لو دنیا کی بلند ترین عمارتیں تیار ہو رہی ہیں سمجھتا نہیں ہے نا بات کو وہ بہت اچھا ویڈیو تھا اور یہ جو نشانیاں انہوں نے بتائی وہ لگ بھگ قیامت کی 50 نشانیوں پہ ویڈیو جو کیا تھا اس میں بھی یہی تھا کہ یہ جو لوگ ہیں جو منزلہ پہ منزلے عمارت بنا رہے ہیں جو ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر بنا رہے ہیں اب تو ایسا ہوگا کہ سبھی امیر ہو جائیں گے غریب تو کوئی رہے گا نہیں تو کیا قیامت ہی آ جائیں گی نا اور یہ کورونا جو ہے یہ بھی قیامت کی وہی نشانیاں ہیں اور ابھی افغانستان پہ جو حملہ ہوا ہے وہ بھی میرے خیال سے ایک قیامت کی نشانی ہے اور یہ ویڈیو بہت اچھا تھا और एक बात में हमें दोनों को बहुत हंसी आई क्योंकि ये रियलिटी है क्योंकि हम आसपास देखते हैं और हमारे रिलेटिव देखते हैं मतलब कहीं भी देखते हैं
कि जो औरत होती है वो शोहर बन जाएगी, मतलब उनका यही था कि औरत जो होती है वो अपने शोहर को घबरा, मतलब कुछ भी, हाँ, घबराती ही नहीं है, सिर्फ अपने आप पर अपने ही हुक्म जमाती है, और ऐसा हो रहा है इस और दुनिया अभी में। बच्चों को आदमी संभालते हाँ, और औरतें काम पे जाती है, हाँ, तो और ये भी ऐसा हो होता रहा है। है, हाँ और बड़ी बड़ी सीरीज में तो ऐसा मतलब होता ही है, तो ये भी एक कयामत की निशानियाँ है। और एक बात तो उन्होंने एक मतलब क्लियर कर दी कि अगर कयामत आनी है, किसी ने सवाल पूछा था कयामत आनी है तो उसकी डेट बताए, तो डेट तो अल्लाह ने कुरान में ही लिख के भेजा है कि डेट कुछ भी मतलब किसी को भी मैंने बताई नहीं है, अगर कयामत आनी है तो वो उन्हें ही सिर्फ पता है, किसी नबी को या किसी रसूल को, किसी को भी अल्लाह ने बताया नहीं है कि वो कब कब आने आने वाली वाली है। तो ये निशानियाँ बहुत अच्छी थी और ये आधी से ज्यादा तो पूरी हो गई हो है, गई। हाँ, आधी होनी बाकी है, लेकिन हम अगर और हमारा अगर हमारा बर्ताव अच्छा रहेगा तो ये कयामत का दिन और आगे आगे जाता रहेगा, तो हम सिर्फ अच्छे से प्यार से रहेंगे तो ही हम अल्लाह के मतलब अच्छे और बंदे बड़ों बन की रिस्पेक्ट सकेंगे। करना ये ज्यादा जरूरी ज़रूरी। बात हाँ, है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ काजल और मैं स्वाति, और आप सबका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। तो आज आज हम हम रिएक्शन करने वाले हैं कयामत की वो निशानियां जो पूरी हो चुकी है। और ये तारिक मसूद जी का वीडियो है, तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। कयामत की निशानियाँ लगभग मेरे ख्याल से अभी अभी आ रही है, और उसमें से एक कोरोना मुझे लगता है वो है, लेकिन पता नहीं वो है कि नहीं, लेकिन वो बहुत बड़ी महामारी थी। और हाँ, हो रहा है। ओ हाँ, हो रहा है। हाँ
वो बहुत अच्छा वीडियो था। और ये जो निशानियाँ इन्होंने बताई वो लगभग नया कयामत की 50 निशानियों पे वीडियो जो किया था, हाँ उसमें भी यही था कि ये जो लोग हैं जो मंजिला पे मंजिले इमारत बना रहे हैं, जो एक दूसरे से बढ़ चढ़ कर बना रहे हैं, अब तो ऐसा होगा कि सभी अमीर हो जाएंगे, गरीब तो कोई रहेगा नहीं, तो क्या कयामत ही आ जाएंगी ना। और ये कोरोना जो है ये भी कयामत की वही निशानियाँ है। और अब अभी अफगानिस्तान पे जो हमला हुआ हाँ है वो भी मेरे ख्याल से एक कयामत कयामत की की निशानी निशानी है। है। और ये वीडियो बहुत अच्छा था। और एक बात में हमें हाँ, दोनों मुझे को बहुत हंसी आई, क्योंकि ये हाँ रियलिटी है, क्योंकि हम आसपास देखते हैं और हमारे रिलेटिव देखते हैं, मतलब कहीं भी देखते हैं कि जो औरत होती है वो शोहर बन जाएगी। मतलब उनका यही था कि औरत जो होती है वो अपने शोहर को घबरा मतलब कुछ घबराने भी हाँ हाँ घबराती ही नहीं है, सिर्फ अपने आप अपने ही हुक्म जमाती है। और ऐसा हो रहा है इस और दुनिया अभी में। बच्चों को आदमी संभालते हाँ, और औरतें हैं काम पे जाती है हाँ, तो और ये भी ऐसा हो होता रहा है है। हाँ। और बड़ी बड़ी सीरीज में तो ऐसा मतलब होता ही है, तो ये भी एक कयामत की निशानियाँ है। और एक बात तो उन्होंने एक मतलब क्लियर कर दी कि अगर कयामत आनी है, किसी ने सवाल पूछा था कयामत आनी है तो उसकी डेट बताए, तो डेट तो अल्लाह ने कुरान में ही लिख के भेजा है कि डेट कुछ भी मतलब किसी को भी मैंने बताई नहीं है। अगर कयामत आनी है तो वो उन्हें ही सिर्फ पता है, किसी नबी को या किसी रसूल को, किसी को भी अल्लाह ने बताया नहीं है कि वो कब कब आने आने वाली वाली है। तो ये निशानियाँ बहुत अच्छी थी और ये आधी से ज्यादा तो पूरी हो गई हो है, गई। हाँ, आधी होनी बाकी है, लेकिन हम अगर और हमारा अगर हमारा बर्ताव अच्छा रहेगा तो ये कयामत का दिन और आगे आगे जाता रहेगा, तो हम सिर्फ अच्छे से प्यार से रहेंगे तो ही हम अल्लाह के मतलब अच्छे और बंदे बड़ों बन की रिस्पेक्ट सकेंगे। करना ये ज्यादा जरूरी ज़रूरी। बात हाँ।